हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल्स एंड आई एम डॉक्टर प्रदीप। और आज का टॉपिक है कि खांसी की आवाज़ सुनकर खांसी के लिए होम्योपैथिक दवाइयों का चुनाव किस तरीके से करें। मैं आज के टॉपिक में आपको यह समझाने की कोशिश और बताने की कोशिश करूँगा कि जब भी कोई व्यक्ति खांसी को लेकर आपके पास आता है या किसी व्यक्ति की खांसी की आवाज़ सुनकर आप उसे होम्योपैथिक दवाई सिर्फ खांसी की आवाज़ को सुनकर ही कैसे दे सकते हैं। तो मैं स्टार्ट करता हूँ अपनी पहली मेडिसिन से, सिंगल पैरोक्सिस्म ऑफ कफ, यानी कि एक बार में एक ही बार खांसी। अगर कोई पेशेंट ऐसा आता है आपके पास में जिसकी खांसी इस तरह की है कि जो एक बार में केवल एक ही बार खांसता है, जैसे मतलब एक बार में खांसी तो है उसे, लेकिन एक ही बार खांसने से उसको थोड़ी देर के लिए आराम मिल जाता है। जैसे फिर से सुनेंगे आराम मिल गया, फिर उसके बाद तो इस तरह की खांसी के लिए मेडिसिन है कैलकेरिया कार्बोनिकम, CALCARIA कैलकेरिया कार्ब या कैलकेरिया कार्बोनिकम इस तरह की खांसी के लिए दी जाए, यानी कि एक बार में केवल एक ही बार खांसी हो। इस चीज़ के लिए अगर कैलकेरिया कार्ब दी जाए तो उसकी खांसी ठीक हो सकती है। अब नेक्स्ट मेडिसिन्स जिसमें इस तरह की खांसी होती है जिसे हम कहते हैं डबल पैरोक्सिस्म ऑफ कफ, यानी कि एक बार में दो बार खांसी। जैसे सुनेंगे मेरी खांसी को, जैसे तो इस तरह की खांसी के लिए आप होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में सोच सकते हैं, जो है पल्सीटिला और मर्कसोल। दो तरह की मेडिसिन हैं, पल्सीटिला PULSATILLA और दूसरी मेडिसिन मर्क्यूरियस सोलिबिस, जिसे हम शॉर्टकट में मर्कसोल भी कहते हैं, MERCURIS मर्क्यूरिस सोलुबिलिस SOLUBILIS या MERC.SOL मर्कसोल, और दूसरी मेडिसिन पल्सीटिला। तो ऐसी खांसी लेकर कोई मरीज आए जिसे खांसी हो एक बार में दो बार खांसे, फिर से सुनेंगे इस तरह की खांसी हो तो उसे आप देंगे पल्सीटिला या मर्कसोल। अब किस मरीज़ को पल्सीटिला देनी है, किस पेशेंट को मर्कसोल देनी है, इस तरह की खांसी में इस चीज़ के लिए आप ध्यान देंगे कि पल्सीटिला का जो पेशेंट होता है, जिसकी खांसी पल्सीटिला से ठीक होनी होती है, वो पेशेंट थोड़ा सा माइल्ड नेचर का होगा, जेंटल नेचर, एकदम शांत स्वभाव का होगा, वीपिंग डिस्पोजिशन उसमें होगी, यानी कि हिंदी में आपसे कहूँ कि वो शांत स्वभाव का होगा। और शांत स्वभाव के अलावा जो है थर्स्टलेस, प्यास उसे बहुत कम लगेगी। जबकि मर्कसोल, जिसे मर्क्यूरियस सोलिबिलिस देनी है, वो पेशेंट जो है बहुत ज़्यादा एक्टिव होगा, एक्टिव हो सकता है और नहीं भी हो सकता है, और उसके साथ ही थर्स्टी भी हो सकता है, थर्स्टलेस भी हो सकता है। लेकिन हाँ, मर्कसोल के पेशेंट में जो है सलाइवेशन, मुंह में सलाइवेशन बहुत ज़्यादा होगा, यानी कि लार जो थूक बनती है वो मुंह में बहुत ज़्यादा बनेगी। तो इस तरीके फिर से आप सुनेंगे डबल पैरोक्सिस्म ऑफ कफ में इस तरीके की खांसी होगी तो इस तरह के पेशेंट के लिए दो मेडिसिन हैं, मर्कसोल और पल्सीटिला। अब तीसरे तरह की खांसी लेकर अगर कोई पेशेंट आता है, तीसरे तरह की खांसी जैसे ट्रिपल पैरोक्सिस्म ऑफ कफ जिसे हम कहेंगे, यानी कि एक बार में तीन बार खांसी आना, जैसे तो इस तरह की खांसी लेकर अगर कोई मरीज आता है तो उसे हम देंगे क्यूपरम मेटालिकम, CUPRUM, क्यूपरम मेटालिकम, METALLICUM। तो इस तरह के पेशेंट को अगर हम क्यूपरम मेटालिकम देते हैं तो उसकी खांसी ठीक हो सकती है। अब इसके अलावा एक तरह की खांसी होती है जो केवल खुश्क होती है, इसमें ना
ये सिंगल पैरोक्सिज्म की भी खांसी हो सकती है, डबल पैरोक्सिज्म में भी हो सकती है, और ट्रिपल, जो मैंने अभी बताई खांसी के प्रकार, ये इनका मिक्स रूप भी हो सकता है। लेकिन इन खांसी की विशेषता ये होगी कि एकदम ड्राई कफ होगा, यानी कि खांसी बिल्कुल सूखी होगी। और इसके साथ में अगर हम उसके टंग को देखें, जीभ को देखें, तो उसमें एक्सेसिव ड्राइनेस होगी, जीभ बहुत सूखी सूखी जैसी लगेगी। तो इस तरह के पेशेंट को हम देंगे ब्रायोनिया, BRYONIA, ब्रायोनिया एल्बा, ALBA। तो ब्रायोनिया एल्बा अगर सूखी खांसी को जिसमें जीभ का सूखापन साथ में मिले, तो उसे हम होम्योपैथिक मेडिसिन ब्रायोनिया एल्बा देंगे तो इसकी खांसी ठीक हो सकती है। अब इसके बाद जो पाँचवें नंबर की खांसी है, जो कि जनरली बच्चों या बुजुर्गों में पाई जाती है। इसमें क्या होता है, इस तरह की खांसी में क्या होता है कि छाती से एक रैटलिंग साउंड आती है, यानी कि घड़घड़ाने की आवाज़ आती है खांसने से पहले। स्पेशली ये खांसी बच्चों में बहुत ज़्यादा मिलती है और बुजुर्गों में भी यह खांसी मिल सकती है। बलगम जो मरीज़ का होता है, वह छाती में आवाज़ करता हुआ महसूस होता है, जैसे और उसके साथ खांसी आएगी, बलगम बाहर निकलेगा और पेशेंट उसको थूकेगा। बच्चे जनरली थूक नहीं पाते हैं तो इस बलगम को निगल लेते हैं। तो इस तरह की खांसी के लिए मेडिसिन है एंटीमोनियम टार्टारिकम, ANTIMONIUM, एंटीमोनियम, और शॉर्टकट में टार्ट बोल सकते हैं, TART, एंटीम टार्ट। तो अगर इस तरह की खांसी के लिए फिर से आप सुनेंगे, बलगम की आवाज़ आएगी छाती से ऐसे, और उसके साथ ही बलगम की आवाज़ के साथ ही खांसेगा तो बलगम मुंह में आ जाएगा। बच्चे उसको जनरली निगल जाते हैं, और जो बुजुर्गों में इस तरह की खांसी होती है तो वो उसको थूकने के लिए जाते हैं, और बलगम निकलने के बाद में उनको थोड़ी देर के लिए आराम मिल जाता है। फिर से सुनेंगे खांसी का प्रकार, बलगम की आवाज़ छाती में, ऐसी खांसी। तो इसमें एंटीमोनियम टार्टारिकम बहुत अच्छा काम करती है। अब छठे नंबर की खांसी, छठे प्रकार की खांसी जो है, इसमें क्या होता, इस खांसी को बताने से पहले मैं आपको ये बलगम वाली जो खांसी है, इसके साथ ही एक इसी तरह की खांसी और भी होती है जिसमें बलगम की आवाज़ आती है, बलगम, लेकिन इसमें ये खांसी जो है अधिकतर बुजुर्गों को ज़्यादा होती है, बच्चों को कम ही होती है। तो बुजुर्गों में ये खांसी जो होती ऐसे होती कि इसमें ऐसे लगता है कि जैसे उनको सांस छोड़ने में दिक्कत हो गई है, सांस छोड़ने में दिक्कत, और उसके बाद में बलगम निकालेंगे वो बलगम खांस के, और उसके बाद उनको थोड़ी देर के लिए आराम मिल जाएगा। जैसे इस तरह की खांसी आप सुनेंगे ऐसे करके, ऐसी खांसी है। सांस व्हीजिंग साउंड, पहले व्हीजिंग साउंड्स होगी खांसने से पहले, 2-3 बार पेशेंट, 3-4 बार जो पेशेंट है वो व्हीज करेगा, सांस उनको देख के ऐसे लगेगा कि सांस छोड़ने में उनको दिक्कत होगी, और उसके बाद खांसी आएगी जिसके साथ ही बलगम बाहर निकलेगा और उनको थोड़ी देर के लिए आराम मिल जाएगा। तो इस तरह की खांसी होती है एंटीमोनियम आर्सेनिकम में, एंटीम आर्स, शॉर्टकट में ANTIM, एंटीम डॉट आर्सेनिकम, ARS डॉट, एंटीम आर्स। तो फिर से इस एंटीम आर्स की खांसी को सुनेंगे, तो इस तरीके से खांसी पहले व्हीजिंग साउंड आएगी और उसके साथ खांसी के साथ में म्यूकस बाहर निकलेगा, बलगम बाहर निकलेगा, जो कि उसको आराम देगा। थोड़ा सा इसमें ध्यान देंगे, एंटीमोनियम टार्टारिकम जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले मेडिसिन बताई थी, उसकी खांसी में चेस्ट से बलगम की आवाज़ आएगी ऐसे, और खांसी के साथ में बलगम बाहर निकलेगा जिससे कि उसे आराम मिलेगा। इस तरह की खांसी होती है बुजुर्गों को और बच्चों को। जो मैंने दूसरे तरह की खांसी बताई जिसमें हम एंटीमोनियम आर्सेनिकम देते हैं,
ये इस तरह की खांसी बुजुर्गों को ही ज़्यादा होती है, बच्चों में ज़्यादातर यह खांसी नहीं मिलती है। और इस प्रकार की खांसी में पहले सांस की आवाज़ ज़्यादा आएगी, सांस छोड़ने में ऐसे लगेगा कि जैसे एस्थमेटिक अटैक्स टाइप का आएगा। उसके बाद में बलगम वो निकालेगा पेशेंट। इसको सुनेंगे फिर से। तो इस तरह की खांसी के लिए हम देंगे एंटीमोनियम आर्सेनिकम। ये 6 प्रकार की खांसी बताई। अब मैं आपको आगे बताऊंगा 7वें प्रकार की खांसी में, जिसमें खांसी के साथ में खांसी आती है और खांसी का अंत होता है उल्टी के साथ में। यह खांसी बच्चों में भी होती है, किसी भी एज में भी हो सकती है, बच्चों में, बड़ों में और बूढ़े लोगों में, तीनों में यह खांसी पाई जाती है। अगर बच्चों में यह खांसी है तो उसके लिए मेडिसिन्स है मेफाइटिस। बच्चों के लिए है मेफाइटिस। खांसी आएगी ऐसे उल्टी, खांसी पहले, उसके बाद में उल्टी के साथ में खांसी का एंड होता है। खांसी उल्टी के साथ में ख़त्म हो जाती है और थोड़ी देर के लिए बच्चों को आराम मिल जाएगा। तो इस तरह की खांसी में हम देंगे मेफाइटिस, MEPHITIS। फिर से सुनेंगे, बच्चों की खांसी जो उल्टी के साथ में ख़त्म होती है थोड़ी देर के लिए। उल्टी करने के बाद जब बलगम बाहर निकल जाता है तो उसके बाद बच्चों को थोड़ा सा आराम मिल जाता है थोड़ी देर के लिए। फिर से सुनेंगे। तो इस तरह की खांसी अगर आए जिसमें बाद में उल्टी आए, अगर यह खांसी बच्चों में होती है तो इसको इस तरह की खांसी में हम देंगे मेफाइटिस। और यदि यही खांसी बड़ों में या बुजुर्गों में हो तो इसके लिए सबसे अच्छा काम करती है कोकस कैक्टाई, COCCUSCACTI, कोकस कैक्टाई। इसके लिए होम्योपैथिक मेडिसिन है कोकस कैक्टाई बड़ों के लिए और मेफाइटिस बच्चों के लिए। अब 8वें प्रकार की खांसी। 8वें प्रकार की खांसी एक टिपिकल नेचर होता है। इस प्रकार की खांसी में अगर कोई पेशेंट आता है तो उसकी खांसी इतनी ज़ोर से होती है, इतनी ज़ोर से वो खांसेगा कि उसकी आवाज़ बहुत दूर से ही हमको सुनाई देती है। जैसे आप इस कमरे में बैठे हैं और दूसरे कमरे में या तीसरे कमरे में कोई मरीज़ है जिसको इस तरह की खांसी है, तो उसकी खांसी इतने लाउड साउंड की होती है कि वह आवाज़ आपको यहाँ तक सुनाई देती है बहुत दूर से ही। कैसे? ऐसे। तो इस तरह की खांसी हो तो इस तरह की खांसी के लिए हम देते हैं हायोसाइमस। कफ विथ लाउड साउंड मेडिसिन इज हायोसाइमस, HYOSCYAMUS, हायोसाइमस। कफ विथ लाउड साउंड हायोसाइमस मेडिसिन अगर हम देते हैं जोर की आवाज़ वाली खांसी के लिए तो यह बहुत अच्छी मेडिसिन है जोर की आवाज़ के साथ जो खांसी होती है उसको ठीक करने के लिए। अब इसके बाद हम 9वें तरह की खांसी की बात करेंगे। यह खांसी भी बड़ी ज़ोरदार होती है, एक बहुत टिपिकल नेचर है। इसमें क्या होता है कि जैसे ही पेशेंट को खांसी आती है और उस खांसी के साथ ही उसको बॉडी में कहीं भी दर्द उठ सकता है, कहीं भी। जैसे ऐसे समझेंगे, इसे जैसे खांसेगा उसके साथ में दर्द, जैसे जैसे खांसी आएगी और जहाँ पे दर्द होगा पेशेंट का हाथ वहाँ पे जाएगा। जैसे खांसी आई उसके साथ उसको दर्द उठ सकता है घुटने में, या खांसी आई उसका दर्द उठा यहाँ पे आर्म्स पे, खांसी आई चेस्ट में पेन। तो इस तरह की टिपिकल खांसी के लिए मेडिसिन है कैप्सिकम। अगर इस तरह की खांसी हो जिसमें बॉडी में कहीं भी दर्द उठे खांसी के साथ, तो इस तरह की खांसी के लिए मेडिसिन होती है होम्योपैथी में कैप्सिकम, कैप्सिकम कैप्सिकम CAPSICUM। इस तरह की खांसी में खांसी के साथ में बॉडी में कहीं भी पेन होगा, जैसे खांसी आएगी कंधे में दर्द ऐसे। तो इस तरह की खांसी के लिए होम्योपैथी में बहुत अच्छी मेडिसिन है कैप्सिकम।
अब एक 10वें प्रकार की खांसी होती है। 10वें प्रकार की खांसी है, इसमें क्या होता कि गले में टिकलिंग सेंसेशन होती है। टिकलिंग सेंसेशन मतलब एक अजीब सी सेंसेशन होती है। एक तरीके से आप इसको ये कह सकते हैं कि मरीज़ के जो गले में जो है गुदगुदी सी लगती है। तो उस गुदगुदी की वजह से या एक खुजली की वजह से, या जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं टिकलिंग सेंसेशन, इसकी वजह से उसे खांसी आती है। तो इस तरह की खांसी के लिए मेडिसिन है रूमेक्स, RUMEX, रूमेक्स। हाँ, इस तरह की खांसी एक विशेष प्रकार की खांसी होती है। जो रूमेक्स होम्योपैथिक मेडिसिन है उसकी खांसी एक विशेष प्रकार की होती है। इसमें पेशेंट जो है मुंह बंद करके खांसेगा, ऐसे ऐसे मुंह बंद करके खांसेगा। तो इस प्रकार की मेडिसिन्स में हम इस प्रकार की खांसी में हम होम्योपैथिक मेडिसिन अगर रूमेक्स देते हैं तो यह होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छी मेडिसिन है। मुंह बंद करके क्यों खांसेगा, इसका एक कारण है। क्योंकि जो रूमेक्स का पेशेंट होता है जिसके लक्षण रूमेक्स होम्योपैथिक मेडिसिन से मिलते हैं, तो वो पेशेंट जो है ठंड के प्रति बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है। उसको ठंड बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती है। हल्की सी भी ठंड जो है उससे परेशानी पैदा कर सकती है। अब जैसे खांसी ही है तो खांसी में जो उसके गले में टिकलिंग सेंसेशन है, अगर मुंह खोल के खांसेगा मुंह खोल के खांसेगा तो जो ठंडी हवा उसके मुंह के अंदर घुसेगी तो उसकी इस टिकलिंग सेंसेशन को बहुत ज़्यादा बढ़ा देगी। तो इसकी वजह से वो मुंह बंद करके खांसता है, ऐसे करके तो इस प्रकार की खांसी के लिए हमारी होम्योपैथी में मेडिसिन है रूमेक्स। अगर हम इस प्रकार की खांसी के लिए रूमेक्स देते हैं तो पेशेंट को बहुत अच्छा रिजल्ट मिल सकता है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, और इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में इसी कड़ी से आगे मैं खांसी के कुछ अलग प्रकार के साउंड्स आपको बताऊंगा और उनकी अलग तरह की मेडिसिन आपको बताऊंगा कि किस तरीके से जो मैंने आज प्रकार बताए खांसी के, इसके अलावा और भी प्रकार की खांसी होती है जिसके लिए आप सिर्फ खांसी की आवाज़ सुने, उसे मेडिसिन प्रिस्क्राइब करें तो आप मरीज़ की जो खांसी है वो ठीक हो सकती है, बिल्कुल ठीक हो सकती है होम्योपैथी मेडिसिन के द्वारा। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। थैंक यू। और अगर आपको मेरा वीडियो बहुत अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, और हमसे जुड़े रहने के लिए जो इसमें एक बेल आइकॉन है उसको दबाइएगा ताकि मैं नए नए वीडियो लाते रहूँगा होम्योपैथी से रिलेटेड। तो आप उससे जानकारियाँ ले सकते हैं, समय पड़ने पर कोई भी होम्योपैथिक मेडिसिन दे सकते हैं जिससे पेशेंट बहुत जल्दी ठीक हो सकता है और उसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता है। यदि आपको मुझसे कोई हेल्थ से संबंधित कोई क्वेश्चंस करना है तो आप नीचे कमेंट्स में जाके क्वेश्चंस कर सकते हैं या फिर मुझे कॉल फॉर मी ऐप पे बात कर सकते हैं। थैंक यू। जय हिंद।